रकम अगर आप अपने घर के लिए फ्रिज ख़रीदना चाह रहे हैं तो मेरे कुछ एक आधा मशवरा है आपको कि सबसे पहले आप ये देखा करें कि वो किस ब्रांड की है। जो ये फ्रिज है ये ओरिएंट ब्रांड की है। और दूसरा, जब भी आपने फ्रिज ख़रीदनी है तो उसको साइज़ को देख लेना आपने, उसका साइज़ जो है वो लार्ज होना चाहिए फ्रिज का। आएगा अब आपको फ्रिज के अंदर से कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। ये इसका ऊपर वाला सेक्शन है। अगर आपके फ्रिज का साइज़ बड़ा होगा तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो आ सकती हैं। जैसे ऊपर आप सालन वगैरह और मलाई वगैरह रख सकते हैं। इसके नीचे 3 इसके पोर्शन है, नीचे फल वगैरह आप स्टोर कर सकते हैं। ये इसका साइड पैनल है। काफ़ी अच्छी फ्रिज है इनकी, ओरिएंट वालों की। इसके साथ कुछ पेपर वगैरह हैं। ये मैनुअल बुक है। ये इसका वारंटी कार्ड है। ये चीज़ें आपको संभाल के रखनी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।